हेलो दोस्तों, कैसे हो आप। गुड मॉर्निंग। आज आपको मैं किचन वेस्ट से खाद बनाना बताऊंगा। मेरे कुछ सब्सक्राइबर हैं जिन्होंने मुझसे पूछा है कि मुझे हमें खाद बनाने की विधि बताइए। बहुत ही आसान है और वो खाद इनके लिए विटामिन का काम करती है। ये सारे पौधे जो इतने जल्दी बढ़ते हैं और इतने ग्रीन दिखते हैं उनके लिए ये बहुत ही ख़ास है। कुछ पार्ट है इसके जो मैं बना रहा हूँ, आपके सामने पेश करने वाला हूँ। यह मेरा पहला पार्ट है। आप मुझे सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए और लाइक कीजिए।